अपने पास सियाज आई हुई है, इसका HSVS यहाँ से आवाज़ आ रहा है, ये आवाज़ है। स्टार्ट कीजिए, ये आवाज़ है। इसको हमने बेल्ट बिठा के देखा हुआ है और HSVS ये नया डाला हुआ है, कस्टमर ने बाहर से इसको नया डाला हुआ है। इसकी कीमत है 10,000 रुपये और इसका प्रॉब्लम ये नहीं है, इसका प्रॉब्लम हम आपको दिखाएंगे आपको। ये देखो, ऐसे बंद कीजिए, स्टार्ट कीजिए, देखिए आवाज़ आ रहा है यहाँ से। अब इसका हम प्रॉब्लम दिखाएंगे आपको। इसका हम वोल्टेज चेक करेंगे, जिस वाले पर रखा हुआ है और इसका वोल्टेज लगाइए। इसका वोल्टेज आ रहा है 13.11 10 स्टार्ट कीजिए। ये आज तक जा रहा है, बंद कीजिए, स्टार्ट कीजिए। ये आज तक गया हुआ है, रेस कीजिए। अल्टरनेटर चार्ज कर रहा है मगर बैटरी 8 वोल्टेज दिखा रही है। इसका हम बैटरी दूसरी बिठा के देखिए। अब ये बैटरी हम दूसरी गाड़ी का डाल रहे हैं, बिठा रहे हैं, बिठा के चेक करेंगे। कौन सी भी गाड़ी हो रहने दो, हम अब पहले पॉजिटिव लगाना है, अभी नेगेटिव लगाया हुआ है। अब इसको हम टाइट करेंगे। अब ये दूसरी बैटरी का हम वोल्टेज चेक करेंगे। इसका वोल्टेज आ रहा है 12.60। स्टार्ट कीजिए। ये देखिए इसका 10 तक भी जा रहा है। बंद कीजिए, स्टार्ट कीजिए। अब इसे रेस कीजिए। अल्टरनेटर चार्ज का ये देखो 13.65 14.29। ओके, ऑफ कीजिए। अब इसका हम आवाज़ देखेंगे। यहाँ से आज जो आवाज़ आ रहा था, जो प्रॉब्लम था, वो अब देखेंगे। स्टार्ट कीजिए। ये देखो आवाज़ चला गया है, बंद कीजिए, स्टार्ट कीजिए। ये देखो आवाज़ चला गया है, बंद कीजिए, स्टार्ट कीजिए। ये देखिए अब उसका आवाज़ चला गया है। इसकी ये बैटरी दूसरी गाड़ी की है और इसकी बैटरी वहाँ पे है। तो बंद कर, हमारे को सब हो गया है।